अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको अपने नाम की रिंगटोन बनाना सिखाएंगे। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. अब वीडियो की तरफ चलते हैं कि गूगल को ओपन करेंगे। यहाँ पर टाइप करना है FDMR.ME और यहाँ पर एंटर का बटन दबाएं और पहली जो लिंक है इसको ओपन करें। एरो का निशान रखकर और क्लिक करें। यहाँ पर अपना नाम डायल करें, जो भी आपका नाम है। यहाँ पर मैं अपना नाम लिखूँगा रेहान, REHAN, रेहान। जो भी आपका नाम है, खान है, कोई भी जो भी है, तो आपका इंटर लिख कर और एंटर कर दें। यहाँ पर मैं अब जो पहली लिंक है इसको डाउनलोडिंग यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर डाउनलोडिंग का ऑप्शन आ जाएगा। ये देखो डाउनलोडिंग, यहाँ पर क्लिक करूँगा तो IDM में मेरी ये आ जाएगी। तो यहाँ पर IDM को ओपन करें, ये लिंक आ गई और ओपन करें। Rehan, please receive my call. I am waiting. Rehan, please receive my call. तो इसी नाम के हुसैन के भी नाम हो सकता है, अली के नाम हो सकता है, कोई सी भी नाम हो। अगर लेडीज़ हो तो अपना नाम लिखें, मर्द है तो अपना नाम लिखें। इसी तरह से खान के भी आ जाते हैं, अहमद का भी आ जाता है, सुभान अहमद, रेहान अहमद, हुसैन के जो भी है सब आ जाते हैं। मैं आपको चेक करवाता हूँ। अब ये ओपन करूँगा और डाउनलोडिंग कर दिया। Rehan, please pick up the phone. Rehan, please pick up the phone. जैसे रेहान पिक अप द फोन, रेहान हुसैन, रेहान खान पिक अप द फोन, मिस्टर रेहान। इसके ऐसे जो आपके नाम जम है, तो ये अभी मैं मिस्टर रेहान के नाम से निकाल रहा हूँ। यहाँ पे क्लिक करेंगे और डाल देंगे। इसी तरह से आप बहुत से नाम अपने निकाल सकते हैं, चाहे फीमेल हो चाहे मेल हो। सो अपने मोबाइल के Mr. Rehan, please pick up the phone. Mr. Rehan, please pick up the phone. अपने मोबाइल के ज़रिए भी निकाल सकते हैं, एंड्रॉयड मोबाइल के ज़रिए। सो दूसरे वाला भी आपको दिखा देता हूँ, यह भी ओपन करके दिखाता हूँ। Rehan Hussain, please pick up the phone. Rehan Hussain, please pick up the phone. सो इसी तरह अपना नाम लिंक तो निकालें और यहाँ ये आती है फाइल डॉक्यूमेंट्स में और म्यूज़िक में। ठीक है, ये 5 नाम मैंने निकाले हैं अपने। सो सब्सक्राइब करें, लाइक करें मेरे चैनल को। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।